My dear students, today I will teach you a technique to draw the shape of shear force and bending moment diagram without doing any calculation. Normally I used to teach this technique in the class when I find any free period in my irrigation class, then I have taught this technique to my students of the past on blackboard. But now due to lockdown, as we are doing everything online, so I thought that I should make a video of this and give it to you so that you may get the benefit of this technique. You will find this technique useful in your Viva VOC exams and also at some job interviews. After completing this diploma, when you will go for a job, sometimes the employers, they ask the shape of bending moment and shear force diagram. They will give you a beam with some loading, and they will ask you to draw the shape of SFD and BMD. And the same questions are being asked in the YOOC exam of SM lab and structure lab, etc. So you can learn this very easy technique. If you learn this, if you understand this technique, the things will become very easy to you. And I also say that you can verify your bending moment diagram, which you draw after the calculations. जो आप कैलकुलेशन से डायग्राम बनाते हैं, उसको आप इस टेक्निक से वेरीफाई भी कर सकते हैं. एंड इफ द डायग्राम विच यू हैव गॉट आफ्टर कैलकुलेशन इज सेम एज व्हाट यू हैव गॉट बाय माय टेक्निक, इट मींस योर कैलकुलेशंस आर करेक्ट एंड यू हैव ड्रॉन करेक्ट डायग्राम. सो माय डियर स्टूडेंट्स, वन थिंग आई शुड टेल यू दैट दिस टेक्निक has been developed by myself, and you will not find it any of the books, and I think nobody else will be able to tell you except those students who have already passed from this institution and I have given this technique to them. So you try to understand it very carefully. I will give you some tips for drawing the SFD and BMD. These tips are very easy to remember. You can note it down with you at some in your notebooks, etc. Or alternatively, this video will be present with you. You can see it at any time. So first I will tell you how to draw the shape of shear force diagram. But one thing I should tell you here, there is one limitation of this method, that I have developed this method only for simply supported beams, and I couldn't get time to extend this concept for fixed beam or cantilever, etc. So I will tell you only the method to draw the shape of shear force diagram and bending moment diagram. Now first listen the tips to draw SFD for a simply supported beam. Understand? First tip is, you have to follow the direction of arrows and move accordingly. जो arrow का direction है उसके according आपको move करना है. If arrow is saying go up, you have to go up. If arrow is saying go down, you have to go down. And for long, this was first step, first tip you can say. Second tip is, for no loading condition, you have to go horizontal in a straight line. First tip kya thi? You have to follow the direction of arrow. What is second tip? For no load, you have to go straight in a straight line horizontally. Now third tip, for
यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लोड फॉर UDL कम डाउन स्लोली। समझ में बात आ गई? फॉर यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लोड और UDL यू कम डाउन स्लोली। सो दीज आर थ्री टिप्स टू ड्रॉ द शियर फोर्स डायग्राम। नाउ आई विल टेक द एग्जाम्पल्स एंड एक्सप्लेन दिस मेथड विद द हेल्प ऑफ एग्जाम्पल्स। फर्स्ट आई विल टेक वेरी सिंपल एग्जाम्पल, सिंपल एग्जाम्पल ऑफ पॉइंट लोड्स, एंड देन आई विल टेक द एग्जाम्पल ऑफ यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लोड, एंड आफ्टर दैट आई विल टेक द एग्जाम्पल ऑफ अ कॉम्बिनेशन ऑफ पॉइंट लोड एंड यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लोड। सो जस्ट टू बिगिन विद, आई एम ड्रॉइंग वन सिंपली सपोर्टेड बीम। With a central point load, a point load I have drawn at the center. I hope this is visible to you, clearly visible to you. Now, to draw a shear force diagram, you have to draw an axis. These are the projections. एंड देन यू हैव टू ड्रॉ एन एक्सिस, एक एक्सिस यहां पर बना लीजिए, एक लाइन, इसी लाइन पर तो डायग्राम बनाएंगे। ओके, नाउ आई विल स्टार्ट फ्रॉम दिस पॉइंट। यू हैव गॉट एन एरो हियर, व्हाट दिस एरो इज सेइंग, गो अप। यू विल स्टार्ट फ्रॉम दिस एक्सिस, एरो इज सेइंग गो अप, ऊपर चले जाइए, ऊपर चले गए। नाउ यू विल मूव टूवर्ड्स द बीम and there is no load here. So what I have told you regarding no load condition, you have to go horizontally in a straight line. So move horizontally in a straight line till you get any load. अब यहां पर आपको फिर एक arrow मिल गई, and what this arrow is saying, come down. तो आप नीचे आ जाइए, नीचे आ गए। Again you will move in the direction in which you were moving earlier. Now here also you don't have any load, so how you will go? You will go in a straight line horizontally, horizontal aage. Another arrow you have got, what this arrow is saying, go up. Ye arrow aapko upar le ja rahi hai, so you go up. Is tarike se upar chale gaye aap. Now this is the shear force diagram for this simply supported beam with a point load at the center. Understand? You can mark this the portion above the axis, above the baseline, as positive and below the baseline as negative. I hope you have understood this example. Now another example I am drawing. This is the example of a simply supported beam with point load anywhere on the beam. ये center पे था point load, ये कहीं भी रख दीजिए आप, anywhere on the beam. Understand? Now again take the projection of supports, draw an axis. Now follow the tips which I have given to you. This arrow is saying go up. ऊपर चले जाइए, ऐसे ऊपर आ गए। देन यू हैव टू गो टुवर्ड्स योर राइट हैंड साइड टुवर्ड्स द बीम, एंड यू डोंट फाइंड एनी लोड हेयर। सो फॉर नो लोडिंग कंडीशन यू हैव टू गो स्ट्रेट इन अ हॉरिजॉन्टल, इन अ स्ट्रेट लाइन इन हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन, इन हॉरिजॉन्टली यू हैव टू गो स्ट्रेट। हेयर यू हैव कम अक्रॉस अनदर एरो, यहां फिर एक एरो मिल गई आपको, एंड व्हाट दिस एरो इज सेइंग, कम डाउन, नीचे आ जाइए, नीचे आ गए। देन अगेन देर इज नो लोड, गो इन अ स्ट्रेट लाइन हॉरिजॉन्टली। अगेन यू हैव कम अक्रॉस एरो, वन एरो यू हैव गॉट, दिस एरो इज सेइंग गो अप, ऊपर चले जाइए। दिस इज द शियर फोर्स डायग्राम फॉर दिस सिंपली सपोर्टेड बीम।
above the baseline, you put positive below the baseline, you write negative. Now another example of uniformly distributed load over the entire span of the beam. Like this, a UDL has been provided on this beam. Again, you draw a baseline or an axis. What this arrow is saying, go up, to upar chale jaiye, go up. Now what I told you regarding UDL, for UDL you have to come down slowly. देखिए यहां पर आप suddenly नीचे आ गए थे. Here you have come down suddenly and here you have to go down slowly. Slowly means in a sloping line. इस तरीके से आप नीचे आए slowly. Then again you have got you have met an arrow here. What this arrow is saying, go up, ऊपर चले जाइए. Above the baseline positive, below the baseline negative. This is the example of UDL throughout the span. Another example of UDL I am taking UDL on half of the span. आधे span पर UDL लगाएं. इसमें आपको कुछ नहीं सोचना है. कैसी भी loading condition हो आप बना सकते हैं उसके लिए shear force diagram. Just you have to follow my tips. This is the arrow. This is the arrow. Draw the baseline or the axis. What this arrow is saying, go up, ऊपर चले जाइए. After that, there is no load. कोई load नहीं है तो आपको horizontal जाना है. Till you met this load, जहां पर कोई दूसरा load आए, जहां पर loading condition change हो, वहां पर आपको फिर सोचना है. Now, here you have come across a UDL. Now, what you have to do here? You have to come down slowly, जैसे पहले आए थे. अब आपको suddenly नीचे नहीं आना है, आपको धीरे धीरे नीचे आना है. Okay? Now another arrow you have got here. You have met another arrow. ये arrow इधर थी, ये arrow मिल गई यहाँ. What this arrow is saying? Go up. ऊपर चले जाइए. So this is the shear force diagram for this beam. This all is SFD. Understand? Now another example I will give you, that will be a combination of point load and UDL. I am not thinking about any loading condition. Whatever is drawn, that I will make. Suppose one point load is provided here and UDL is on this side. Now you draw the projections of these arrows. Draw one axis here. Axis बना लीजिए. Arrow क्या कह रही है? ऊपर जाइए. Go up. Then there is no load. So horizontally in a straight line. Now here another arrow has come. So come down, थोड़ा नीचे आ जाइए आप. After that there is no load up to this point. Go horizontally, then come down slowly. Another arrow you have got, ऊपर चले जाइए. ये कह रही ऊपर जाओ, ऊपर चले गए. ये पॉजिटिव एसएफडी, ये नेगेटिव एसएफडी. ठीक है. अब एक और एग्जांपल ले लेते हैं इसी के. मान लीजिए कि ये यहां पर एसएफडी था. आप यहीं पर एक
पॉइंट लोड दे दीजिए। अब क्या करना है, अगेन टेक द प्रोजेक्शंस ऑफ द एरोज, अरे सॉरी यहां पे कोई नहीं है, ड्रॉ एन एक्सिस और द बेस लाइन, व्हाट दिस एरो इज सेइंग, गो अप, ऊपर चले गए आप, नो लोड अप टू दिस पॉइंट, गो इन अ स्ट्रेट लाइन हॉरिजॉन्टली, यहां तक आ गए, फिर ये कह रहा है कि नीचे आ जाओ, तो नीचे आ जाइए, नीचे आ गए, फिर ये कह रहा है कम डाउन स्लोली, धीरे धीरे आप आए, फिर एरो ने कहा ऊपर जाओ, ऊपर चले गए। अब देखिए इसमें एक सवाल यहां पर ही पैदा होता है, आपके ध्यान में आएगा एक क्वेश्चन कि हम यहां से जो नीचे आए हैं तो और नीचे भी तो जा सकते थे, जा सकते हैं, वो भी गलत नहीं होगा, दैट विल डिपेंड अपॉन द लोडिंग कंडीशन, वो भी हम बना के दिखा देते हैं आपको। यहां से ऊपर गए, कोई लोड नहीं था, हॉरिजॉन्टली चले गए, उसके बाद ये लोड अगर ज्यादा है तो आप एकदम नीचे आ जाएंगे, और फिर यहां से आप स्लोली कम डाउन करेंगे ऐसे, ठीक है, और ऊपर आ गए, तो ये भी सही है और ये भी सही है, इट विल डिपेंड अपॉन द लोडिंग कंडीशन। लेकिन अगर कोई ये पूछे कि कौन सा ज्यादा सही माना जाएगा, तो वो ये वाला ज्यादा सही माना जाएगा, जहां पर यूडीएल है, क्योंकि जो क्रॉसओवर होता है वो आमतौर से यूडीएल में ही होता है, लेकिन ये कंडीशन चेंज हो जाएगी अगर ये लोड बहुत हेवी हो, तो फिर ये यहीं पर क्रॉसओवर हो जाएगा, लेकिन ऐसा कम होता है, ज्यादातर ये क्रॉसओवर यूडीएल में ही होता है, इसलिए इस केसेस में आप इनके ऐसे केसेस में क्रॉसओवर फ्रॉम पॉजिटिव टू नेगेटिव वहीं पे करें जहां पर के यूडीएल आ रहा है, ठीक है। वैसे ये भी कोई गलत नहीं कह सकता है, लेकिन ये ज्यादा सही है माना जाएगा। अब एक और मैं इसकी लास्ट एग्जाम्पल एसएफडी के लेकर फिर मैं बीएमडी पे स्विच ओवर कर दूंगा। अब यहां पर भी एक हम पॉइंट लोड लगा देते हैं, सपोर्ट्स हैं सिंपल सपोर्ट, और यहां भी ये एक लगा हुआ है लोड, और चलिए इस मरतबे यूडीएल यहां लगा दीजिए, यहां लगा दीजिए हो जाए उधर के। सो व्हाट यू हैव टू डू, ड्रॉ एन एक्सिस और बेस लाइन, व्हाट दिस एरो इज सेइंग, गो अप, ऊपर चले गए, उसके बाद ये यूडीएल है, व्हाट दिस यूडीएल इज सेइंग, कम डाउन स्लोली, नीचे आ गए। अब यहां पर एक लोड है, व्हाट दिस लोड इज सेइंग, कम डाउन, और नीचे आ जाइए। उसके बाद कोई लोड नहीं है, गो स्ट्रेट लाइन इन हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन, व्हाट दिस लोड इज सेइंग, कम डाउन, और नीचे आ गए। देन नो लोड, सो गो स्ट्रेट इन हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन, यहां चले गए, फिर दिस एरो इज सेइंग, गो अप, ऊपर आ गए। अब सिर्फ इतना पॉजिटिव है और इतना नेगेटिव, सो दिस ऑल आर शेयर फोर्स डायग्राम्स, ठीक है। आई होप यू हैव फॉलोड दिस मेथड एंड आई एडवाइज यू टू डू प्रैक्टिस योर सेल्फ। देखिए जब तक आप खुद इसको नहीं करेंगे तब तक आपके दिमाग में ये चीज घुसेगी नहीं। आप इसको प्रैक्टिस करें एंड आई अश्योर यू दैट यू विल बिकम एक्सपर्ट ऑफ दिस टेक्निक। आप जितना इसको प्रैक्टिस करेंगे उतना ही आप इसमें महारत हासिल कर लेंगे। सो दिस ऑल वॉज फॉर शियर फोर्स डायग्राम्स एंड नाउ आई विल मूव ओवर टू बेंडिंग मोमेंट डायग्राम्स, ठीक है। और इन शॉर्ट वी कॉल इट बीएमडी। नाउ फर्स्ट लिसन द टिप्स फॉर दिस मेथड। इसके लिए टिप क्या है,
पहला टिप तो ये है कि सपोज यू हैव गॉट एनी बीम एंड यू हैव गॉट अ यूडीएल, सॉरी यू हैव गॉट अ पॉइंट लोड, पॉइंट लोड से स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट टिप इज यू रिप्लेस दिस बीम विद अ रोप, इसको एक रस्सी से रिप्लेस कर दीजिए या किसी धागे से, आइदर रिप्लेस इट विद अ थ्रेड और विद अ थिन रोप, पतली सी एक रस्सी प्लास्टिक की आती है छोटी जो पतली सी होती है वो, या किसी धागे से यानी थ्रेड से आप इस बीम को रिप्लेस कर दीजिए। यू रिप्लेस दिस पॉइंट लोड विद अ स्मॉल आयरन वेट, जैसे हाफ के जी का वेट होता है, वो हाफ के जी का वेट आप इस पॉइंट लोड की बजाय उसको रखेंगे यहां पर, ठीक है। तो अब हम इसकी बीएमडी बनाने के लिए, फर्स्ट वी विल टेक द प्रोजेक्शन ऑफ दीज एरोज, देन एज यूजुअल वी विल ड्रॉ एन एक्सिस और अ बेस लाइन। नाउ दिस एक्सिस और दिस बेस लाइन इज बीइंग रिप्लेस्ड बाय अ थ्रेड, ये समझ लीजिए कि एक थ्रेड है और इस थ्रेड के ऊपर आपने एक हाफ केजी का लोड लटका दिया। नाउ व्हाट शेप दिस थ्रेड इज गोइंग टू टेक, ये धागा जो है या जो पतली सी रस्सी है ये कैसी शेप यहां पर लेगी ये आपको बनाना है। तो देखिए ये धागा ऐसी शेप लेगा, स्ट्रेट लाइन यहां से चले, थोड़ा सा हो गया इसको, यहां से स्ट्रेट लाइन में ये इन दोनों सपोर्ट से इस तरीके से ये शेप इस धागे की हो जाएगी, ठीक है। एंड व्हाट इज दिस, दिस इज बेंडिंग मोमेंट डायग्राम फॉर दिस बीम एंड सिंस इट इज बिलो बेस लाइन दिस इज नेगेटिव, समझाई बात। अब दूसरी एग्जांपल लेते हैं, अगेन यू ड्रॉ अनदर बीम। अब इसमें पॉइंट लोड को कहीं भी रख देते हैं, पॉइंट लोड एनी वेयर ऑन द बीम, टेक प्रोजेक्शन, एक बेस लाइन बनाया, ये बेस लाइन क्या है, धागा है, धागे को दोनों सिरे पे बांध दिया, ठीक है। अब ये पॉइंट लोड यहां पर है, हाफ केजी का लोड यहां लटका दिया, तो ये इसकी शेप क्या होगी, थ्रेड की ऐसे बनेगी और ये धागा स्ट्रेट लाइन को रिप्रेजेंट करेगा, ये बिल्कुल स्ट्रेट लाइन में इस तरीके से ये लटक जाएगा धागा। सो दिस विल बी द बीएमडी फॉर दिस केस, ठीक है। नाउ कम टू यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लोड, ये एग्जांपल थी पॉइंट लोड की और अब हम आए यूडीएल पर। ये सिंपली सपोर्टेड बीम है, इसके ऊपर हमने थ्रू आउट यूडीएल लगा दिया। अब देखिए अब क्या करना है, एक बेस लाइन बना दी जैसे पहले बनाया था, हमने आपको यह बताया था कि इस लोड को आपको एक हाफ केजी के लोड से रिप्लेस कर देना है धागे के ऊपर। अब आपको इस धागे को, इस धागे को तो लगाना ही है, पतली सी रस्सी है, दिस रोप और थ्रेड यू हैव टू टाई टू बोथ द सपोर्ट्स एंड इंस्टेड ऑफ दिस यूडीएल यू हैव टू अज्यूम वन आयरन चेन, एक आयरन चेन जो के कैटल्स के गले में बांधी जाती है या किसी चीज को बांधने के लिए यूज करते हैं आयरन चेन, वो आपको इस धागे के साथ बांध देनी है, बल्कि यूं कह लीजिए कि इस धागे की जगह आपको वो चेन यहां पर इस धागे की जगह लगा देनी है या इस धागे को पिरो देना है उस चेन के अंदर, समझ रहे हैं। तो जब ये धागे के साथ आयरन चेन आ गई तो इस धागे की शेप कैसे बनेगी, इस तरीके से हो जाएगा धागा अंडर द वेट ऑफ दिस चेन। सो दिस इज द बीएमडी फॉर दिस केस माइनस, since it is below the
बेस लाइन। अब यूडीएल ऑन हाफ ऑफ स्पैन, अब क्या करना है? अब देखिए, अब इन दोनों सिरों में आप एक धागा बांधिए, धागा बांध दिया, और यहां पर आप यहां से लेके यहां तक आपको आयरन चेन बांधनी है, यहां खाली रहेगा, कोई लोड नहीं है। तो अब आपको इमेजिन करना है कि इस धागे की क्या शेप होगी। तो देखिए, जहां पर आयरन चेन है वहां पर कर्व आएगा, जहां पर हेवी आयरन चेन बंधी हुई है, आयरन चेन इस तरीके से शेप हो जाएगा आयरन चेन का, ठीक है। और जहां पे आयरन चेन खत्म हो रही है वो इस सिरे से स्ट्रेट लाइन से ये धागा, ये स्ट्रेट लाइन हो जाएगी धागे की, सॉरी, दिस थ्रेड विल बी अ स्ट्रेट लाइन एंड दिस चेन विल बी इन, इट विल टेक अ कर्वेचर, सो दिस विल बी द बीएमडी फॉर दिस केस। समझाई बात? नाउ मूव टू अ कॉम्बिनेशन ऑफ पॉइंट लोड एंड अ बीएमडी। हाफ पर हमने बीएमडी लगा दिया, सॉरी मतलब बीएमडी कर रहा हूं, यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लोड यूडीएल, हाफ पे यूडीएल लगा दिया और एक पॉइंट लोड यहां पे लगा दिया। अब वही टिप्स फॉलो करेंगे जो बताया है। फर्स्ट ड्रॉ अ बेस लाइन और एक्सिस, धागा बांध दिया, ये दोनों मतलब ये धागा है एक्सिस के बजाय, और इस धागे पे यहां पर तो एक हाफ केजी का लोड लटका दिया और इस पे यहां पर चेन बांध दी। अब सोचिए कि ये किस तरीके से ये धागा अपनी शेप को, धागा धागे की शेप कैसे हो जाएगी। तो जहां तक ये चेन है वहां तक तो चेन मुड़ी हुई मिलेगी, कर्वेचर मिलेगा आपको, कर्व मिलेगा। और ये यहां पर वो है पॉइंट लोड है, तो देखिए ये जो है थोड़ा सा कर्वेचर में फर्क होगा, ये बिल्कुल स्ट्रेट लाइन में नहीं आएगा, नहीं ज्वाइन करेगा, क्योंकि यहां पर लोड है इसलिए लोड इस लाइन को थोड़ा सा नीचे कर देगा। सो देयर विल बी टू स्ट्रेट लाइंस, एक स्ट्रेट लाइन यहां से यहां तक, दूसरी स्ट्रेट लाइन यहां से यहां तक। इसको थोड़ा सा मैं और एग्जैजरेट कर देता हूं आपको समझाने के लिए, हालांकि एक्चुअल बीएमडी यही होगा लेकिन समझाने के लिए थोड़ा सा एग्जैजरेट करके बनाऊंगा मैं आपकी। चेन इस तरीके से कर्वेचर लेगी और ये दो स्ट्रेट लाइन आ गई, एक स्ट्रेट लाइन यहां तक आएगी इस लोड तक, फिर वहां से दूसरी स्ट्रेट लाइन, दोनों लाइन की स्लोप अलग होगी। सो दिस इज नेगेटिव एंड दिस इज बीएमडी। अब एक और ले लीजिए कोई सभी केस, एक पॉइंट लोड या यहां पर आप ले लें यूडीएल यहां पे और एक लोड यहां पे और एक लोड यहां पे, ऐसी एग्जांपल ले लीजिए। अगेन फॉलो द सेम टिप्स, धागा बांध दिया, यहां से यहां तक आयरन चेन बांध दी। अब इसमें ये देखना होगा कि ये धागा क्या शेप लेता है। तो जहां तक ये है यहां तक तो ये कर्व आएगा, उसके बाद फिर जहां पे ये है यहां पर दो स्ट्रेट लाइन, एक स्ट्रेट लाइन ये, एक स्ट्रेट लाइन ये, बीच में यहां से एक स्ट्रेट लाइन अलग, ये स्ट्रेट लाइन अलग। सो दिस विल बी द बीएमडी फॉर दिस बीम। आई होप यू हैव अंडरस्टूड, यू प्रैक्टिस इट एट योर होम एट योर प्लेस, एंड इफ यू फाइंड एनी डिफिकल्टी in any of the beam, then either you may call me or you can send me on WhatsApp the loading condition of the beam, and then you give it to me, then I will explain to you, or I will
मेक द बीएमडी एसएफडी टू यू एंड आई विल सेंड इट टू यू, बट आई थिंक यू विल नॉट फील एनी डिफिकल्टी इन मेकिंग द एसएफडी एंड बीएमडी फॉर दिस, एंड आई होप यू विल गिव योर कमेंट्स आफ्टर आफ्टर रिसीविंग दिस वीडियो एंड अंडरस्टैंडिंग आफ्टर अंडरस्टैंडिंग द कॉन्सेप्ट यू टेल मी वेदर यू हैव फॉलोड और नॉट. So, goodbye, my dear friends.